कोई काव्या नाम की लड़की आई है, उसको सोच रहा हूँ इम्प्रेस कर ही लूँ। लास्ट वाले वीडियो में तो नहीं कर पाया, लेकिन इस वाले वीडियो में कर लेता हूँ। वो नंबर 3। अरे यार वहाँ से हट जाओ यार, बंदे आके तुम्हें ही मारेंगे। 3-4 बंदे आ गए हैं, सोच रहा हूँ भाग जाऊँ, लेकिन नहीं भागता हूँ। लड़की को इम्प्रेस करना है ना। औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर। आ गए गाइस, मारो। हमको मारना है ना, हमको इम्प्रेस करना है। साले सबसे पहले हम ही को बजा दिए, लड़की से पहले हम ही मर गए।